हेलो फ्रेंड्स, वेलकम टू माय चैनल। दोस्तों, बिजली विभाग ने जो है सूचना सहायक, जूनियर असिस्टेंट और स्टेनोग्राफर के टाइपिंग और स्टेनो से रिलेटेड जो भी गाइडलाइंस थी वो जारी कर दी हैं। मैंने ऑलरेडी जूनियर असिस्टेंट की गाइडलाइंस पे वीडियो बना दिया है। अगर वो किसी ने नहीं देखा है और कोई उससे संबंध रखता है तो आप ऊपर आई बटन में जो लिंक है उस पर जाके क्लिक करें, उसमें वो आपको वीडियो मिल जाएगा, वो आप ज़रूर देखना। बहुत सारी इंपॉर्टेंट बातें शेयर करिए यार, 15 मिनट का वो वीडियो है, आप पूरा देखोगे तो लगभग सारे डाउट्स आपके क्लियर हो जाएंगे। बहुत नॉलेज भरी बातें उसमें करी है, ठीक है। और जिनका भी सिर्फ सूचना सहायक से संबंधित है वो आप यहाँ पे देख सकते हो। तो सूचना सहायक में आप जैसे कि जानते हो कि 2 फेज़ थे, फेज़ फर्स्ट एंड फेज़ सेकंड। फेज़ फर्स्ट में भी पार्ट ए था और दूसरा था पार्ट बी, ठीक है। और जो मेरिट बनेगी वो मेरिट जो बनेगी फेज़ फर्स्ट के आधार पर ही बनेगी। जिसने अपने जो पेपर है, पेपर में अगर बढ़िया नंबर लाया है तो वो निकल जाएगा, ठीक है। निकल जाने का मतलब है वो सिलेक्ट हो जाएगा, निकल जाएगा मतलब आउट नहीं, समझ लेना यहाँ पे, ठीक है। फेज़ सेकंड जो है सिर्फ क्वालिफाइंग है इन नेचर में, यानी सिर्फ आपको मिनिमम नंबर लाने हैं। इसमें आपको नंबर कुछ नहीं दिए जाएंगे, मिनिमम नंबर लाने हैं। मिनिमम नंबर जिसने भी लिया है वो बंदा सेलेक्ट हो जाएगा अगर उसकी मेरिट में नाम आता है। मान लो अगर आपके बहुत अच्छे नंबर है और टाइपिंग में क्वालिफाई भी नहीं कर पाते हो तो ध्यान रखना आपके मार्क्स धरे के धरे रह जाएंगे, इसलिए आपको मिनिमम नंबर लाने ही पड़ेंगे। मैं फिर कह रहा हूँ आपको, इसमें जो क्वालिफाइंग होता है, क्वालिफाइंग इन नेचर आप अच्छी तरीके से समझ सकते हो यार, सूचना सहायक के बंदे हो, ठीक है, समझ सकते हो आप अच्छी तरीके से क्या होता है। तो यहाँ पे आप देख सकते हो कंप्यूटर पे जो है वो टेस्ट होएगा और इसके 2 भाग होते हैं, हिंदी गति परीक्षण, अंग्रेजी गति परीक्षण। 15-15 मिनट के ये टेस्ट होंगे और जो मिनिमम स्पीड है वो अपन को चाहिए 20 सही शब्द प्रति मिनट, यानी 20 सही शब्द अगर आप प्रति मिनट लिख लेते हो 15 मिनट में, यानी 15 दूनी 300, यानी आपने 300 शब्द अगर आपने लिख लिए सही, ठीक है। 300 से ज़्यादा भी लिख सकते हो, ऐसा नहीं है कि आपको 300 से ज़्यादा, जितना जल्दी ज़्यादा हो सकता है उतना लिखो, लेकिन 300 आपके सही होने चाहिए, ठीक है। तो इस अकॉर्डिंग ध्यान रखना, आपको इस अकॉर्डिंग आपको नंबर दिए जाएंगे। अगर आप 20 सही शब्द प्रति मिनट लिख लेते हो तो आप इसमें हिंदी में सही हो जाएगा। और 15 मिनट में अगर आप अंग्रेजी में भी सेम है, हिंदी इंग्लिश दोनों में सेम है, 20-20 शब्द अगर आप सही प्रति मिनट की रफ्तार से लिख लेते हो आपका सिलेक्शन हो जाना है। और 20 सही शब्द आप यार इजीली लिख सकते हो, बहुत ज़्यादा नॉर्मल बात है यार, कोई ज़्यादा हार्ड बात नहीं है। क्योंकि जो भी सूचना सहायक की तैयारी कर रहा होगा उसको पता होगा ऑलरेडी टाइपिंग करनी है, किस लेवल पे करनी है, ठीक है। अगर अभी भी स्टार्ट नहीं करिए तो अभी भी करोगे तो आसानी से आपकी 20 सही शब्द प्रति मिनट की स्पीड आ जाएगी, ठीक है। सही कह रहा हूँ, मैं आपको प्रैक्टिकल बात कर रहा हूँ कि 20 सही शब्द की प्रति मिनट की स्पीड आ जाएगी। हम नीचे क्या क्या दे रखा है वो अपन देख लेते हैं। दोनों भाषाओं में आपको निर्धारित न्यूनतम औसत अंक लाने पड़ेंगे। इसमें चाहे से 100 शब्द लिख दो, लेकिन इसमें 10 ही लिखोगे तो आप बाहर हो जाओगे। इस चीज़ का आपको ध्यान रखना है, ये कॉमन सी बात है। यहाँ पे आप देख सकते हो दोनों के लिए 15-15 मिनट है। अंग्रेजी के लिए वही प्रचलित फ़ॉन्ट जो कैलिबरी है, ठीक है। और यहाँ पे देवली 10 हिंदी का। तो दोस्तों इस वीडियो में इतना ही। जो मेन चीज़ थी वो ये थी कि फेज फर्स्ट के नंबर ऐड होंगे, पार्ट ए पार्ट बी के जो 40 और 60 का वेटेज है इसके नंबर ऐड नहीं होंगे, लेकिन इसमें पास होना ज़रूरी है। आप चाहे से उसमें पूरे में से पूरे नंबर ले आए हो रिटर्न में, लेकिन इसमें अगर आपके नंबर नहीं आते, क्वालिफाई नहीं होते, तो वो पूरे नंबर भी लाना बेकार है। तो मेरी बातें समझ गए होंगे। कोई डाउट है तो कमेंट में लिख के पूछ सकते हैं। अगर उन डाउट का आंसर मुझे पता होगा तो मैं आपको ज़रूर रिप्लाई करूंगा, ठीक है। तो दोस्तों इस वीडियो में इतना ही। आई होप वीडियो पसंद आएगा। पसंद आया तो वीडियो को लाइक और शेयर ज़रूर करना और चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें। दोस्तों चैनल को सब्सक्राइब करने का फ़ायदा ये होगा कि जब भी मैं कोई भी वीडियो डालूंगा तो उसकी नोटिफिकेशन आपको मिल जाएगी, ठीक है। धन्यवाद दोस्तों वीडियो देखने के लिए।